إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الذين أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم فإن تنازعتم من شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا صدر اجلاس علماء کرام معزز سامعین جیسے کہ آپ حضرات نے عزیزم انصار زبیر محمدی کی زبانی باتیں سنی وہی ہمارا موضوع ہے اور اسی پر ہم کچھ گفتگو کرنا چاہیں گے اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ ہم سب کو فہم صحیح نصیب فرمائے میرے بھائیو دو چیزیں پہلے ہمیں یاد کر لینا چاہیے نمبر ایک یہ فتنے دین کے نام پر ہمیشہ ابھرتے رہے ہیں آج بھی ابھر رہے ہیں اور آئندہ بھی ابھرتے رہیں گے مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ فَسَجَرَا اِخْتِلَافًا كَثِيرًا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں جو میرے بعد زندہ رہیں گے اختلاف نہیں بلکہ اختلافاً کثیرہ دیکھیں گے یہ چلتا رہے گا لیکن ہمارا کردار اس میں کیا ہونا چاہیے ہمارا کردار یہ ہے عَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ وَسُنَّتِ الْخُلْفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ اَدُّ عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِبِ ہمارا یہ کردار ہونا چاہیے کہ کتاب اللہ سنت رسول کو خوب مضبوطی سے پکڑ لیں نمبر دو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا يَحْمِلُ هَذَا الْعِلْمَ مِنْ كُلِّ خَلَفٍ عُذُورَهُ يَنْفُونَ عَنْهُ تَحْرِيفَ الْغَالِينَ وَانْتِهَالَ الْمُبْتِلِينَ وتأويل الجاهلين او كما قال عليه الصلاه والسلام اکثر حضرات یہ حدیث کا ترجمہ جانتے ہوں کہ ممکن ہے چند ہونا جانتے ہوں آپ نے ارشاد فرمایا ہمیشہ اس علم کو معتبر لوگوں سے سیکھتے رہیں گے سکھانے والے بھی معتبر ہوں گے اور سیکھنے والے بھی معتبر ہوں گے اور ان کا تین کام ہوگا ينفونان تحریف الغالین غلو کرنے والے حد سے زیادہ تجاوز کرنے والے کی تاویلات کو باطل قرار دیں گے اور حق کو واضح کریں گے اور ہر شکوک شبہات کو جو اٹھیں گے ہر ایک کو ازالہ کریں گے پتہ چل گیا کہ ہر وقت علماء کی ایک جماعت ایسی رہے گی جو اچھے سلف سے حاصل خلف اور سفل سلف ہے خلف ہوں گے لیکن سلف سے علم حاصل کریں گے سلف سے نہیں یہی اصل میں تھوڑا سا سمجھنا ہے آج علم سلف سے خلف لے رہے ہیں ان کا کوئی اعتبار نہ پہلے رہا نہ اب رہے گا سلف سے علم حاصل کریں گے خلف اور یہ معتبر علم ہوگا اسی کا اعتبار کیا جائے گا الحمدللہ اول یوم سے قافلہ چلا آ رہا ہے اور آج بھی ایسے ہمارے دائیں بائیں اور سامنے ایسے علماء موجود ہیں جنہوں نے اپنے سلف سے اچھا علم معتبر علم حاصل کیا اور اپنے خلف کو وہ پہنچا رہے ہیں اور یہ سلسلہ انشاءاللہ قیامت تک جاری رہے گا ان کا اعتبار ہوتا ہے نمبر تین
मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें तीन इताअतों का हुक्म दिया है। नंबर एक अल्लाह के इताअत, नंबर दो रसूल के इताअत, नंबर तीन उलुल अम्र की इताअत। ये याद रखें, उलुल अम्र कहा जाता है, उलुल अम्र दो किस्म। इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह सारी तफसीरें कहते के बाद कहते हैं, नकल करने के बाद कहते हैं सब इससे मुराद। एक तो उलुल अम्र है, उलुल अम्र का मतलब उलू के माने वाले, अम्र के माने हुक्म, यानी आर्डर देने वाले, हुक्म देने वाले। एक तो हुक्काम जो बरसरे इक्तदार हमारे हैं वो, नंबर दो उलमा, उलमा। बल्कि आज आप हज़रात देखेंगे पूरी दुनिया में जितने भी मुस्लिम ममालिक होंगे उन्होंने उलमा की एक कमेटी तश्कील दे रखी है, दीनी उमूर उन्हीं के आर्डर से नाफिज होता है। इसीलिए मैंने कहा कि उलमा, उलमा भी मुराद होते हैं। तो अब उलमा की भी इताअत, उलमाए सलफ जिनका मनहज दुरुस्त हो, किताब सुन्नत के मुताबिक उनकी दावत हो, किताब सुन्नत के मुताबिक उनके फतावे हों, उसकी इताअत का हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिया है। नंबर चार मेरे भाइयों, फसअलू अहला ज़िक्री इन कुंतुम ला तअलमून। अगर तुम्हारे पास किसी चीज़ की हकीकत का इल्म नहीं है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाया अहलु ज़िक्र, किताब व सुन्नत के जो उलमा हामिलीन हैं, सलफ के जो खलफ हैं, उनसे उनकी तरफ रुजू करो और वो जो बता दें उसको तुम कबूल करो। इस बात की वजाहत मैंने इसलिए कर दिया, हमारे यहाँ तकरीबन हर आदमी मुफ्ती बनना चाहता, मुफ्ती के नीचे कोई अपना मकाम नहीं समझता, समझिए ना। खुसूसन आज से मुफ्ती आदम गोकुल जो निकल गया, समझिए ना, इनके सामने तो किसी शेखुल हदीस की भी कोई वैल्यू नहीं होती सिर्फ बटन दबाने के बाद। यही वो चीज़ है जिसके मुतालिक सलफ ने कहा, उलमा को छोड़ करके अगर इनसे इल्म हासिल किया किसी ने तो उम्मत को नुकसान ज़्यादा पहुँचाएगा, फ़ायदा कम पहुँचाएगा। अल्लाह ताला इस फितने से हम सब लोगों को महफूज रखे। और ये काम उलमा का होता है, गैर आलिम को इस चीज़ का इख्तियार कभी नहीं दिया जा सकता। आए जहाँ तक मामला इख्वानियत का है, हम दो लफ्ज, एक इख्वानियत है और दूसरे इख्वानियत ज़दा, ज़दा ज़द नहीं ज़दा, इख्वानियत ज़दा। इनके मुतालिक कुछ गुफ्तगू करने के बजाय मैं अपने तरफ से करूं। आज मैंने सोचा है कि अहले इल्म, उलमा, सलफ, जिस वक्त ये इख्वानियत दुनिया में पैदा हुई थी उस वक्त के उलमा का क्या रद्द अमल था। कहा जाता अहलुल बैत अदरा बिमाफी, अहलुल बैत अदरा बिमाफी। ये मिस्र से निकली तो सबसे पहले हम मिस्र के उलमाए सलफ हैं जिनका अकीदा, जिनका मनहज है, जिनका इल्म मुसल्लम था और आज तक है, जिनके इल्म की तूती बोलती है और सब पूरे मर्जे खलायक अहले इल्म के बने हुए हैं, उन उलमा का सबसे पहले हम तस्करा करते हैं। उन्होंने इनके बारे में क्या हमें पैगाम दिया था। वो अहलुल बैत अदरा बिमाफी, वो अपने आँखों के सामने, और कुछ ऐसे भी हम बताएंगे जो इनमें शामिल हो करके एक अरसे दराज तक खिलाफत और इनकलाब और इस्लामी हुकूमत कायम करने के लिए तन मन धन की कोशिश करते रहे, लेकिन भटकते रहे, भटकते रहेंगे। वाला मामला हुआ जहां थे वहां उससे भी आगे निकल गए जलालत में, गुमराही में, किसी को समझ में आया। मिसाल देते हैं, हमारे बर सगीर के एक साहब को बड़ा शौक आया, बड़ा शौक आया, नाम लेंगे तो शायद अच्छा ना लगे, तो अहले हदीस ये नहीं करते, ये नहीं करते, इतने दिन से हैं आज तक खिलाफत नहीं कायम किया हिंदुस्तान के अंदर। एक साहब खड़े हुए खिलाफत कायम करने के लिए, उनसे बैत किया। 17 साल तक लगे थे, कितने 17 साल तक मेहनत किया। 17 साल के बाद जब नतीजा कुछ ना निकला तो निकले, तौबा किया, चाचा से मुलाकात हुई, चाचा ने पूछा बेटे ज़रा क्या किया तूने, अब्दुल गफ्फार नाम ले लिया तो आगे नहीं बताएंगे, आप ढूंढिएगा, बेटे अब्दुल गफ्फार क्या किया तूने। कहा कुछ नहीं, 17 साल झक मारता रहा। ये है 17 साल की मेहनत, अपना मसलक, अपनी जमात, किताब सुन्नत का दर्स, रहमानिया बनारस जैसे
मदरसे का मुदर्रिस 17 साल की मेहनत किया बेचारा, खिलाफत आ जाए हिंदुस्तान के अंदर, खिलाफत तो ना आई कुछ और आ गई, और आखिर में कहते हैं 17 साल तक झक मारा कुछ न मिला। तो मैं अपने नौजवानों को कहूंगा जोश में आके कभी आप भी झक न मारने लगे, झक नहीं मारे, आप किताब सुन्नत की खिदमत करें। सबसे पहला आलिम उस वक्त का अल्लामा अहमद मोहम्मद शाकिर रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह इनकी कबर को नूरों से भले। हाँ, ये सबसे पहला मर्द मोमिन है जिसने इस सिलसिले में कदम उठाया, और इसके बानी उनके जमाने में बच्चे थे, बड़े हुए। जब इन्होंने इख्वानुल मुस्लिमीन को मिस्र में कायम किया तो अल्लामा अहमद मोहम्मद शाकिर मुखालफत की, कहा ये चीज कतान काबिले बर्दाश्त नहीं है, ये किताब सुन्नत के खिलाफ है। कुछ अरसे के बाद, इतना गौर से सुनी, एक अरसे के बाद बानी ने और उनके जिम्मेदारों ने मिस्र में इनकलाब लाने के लिए 150 कर्नलों के कत्ल करने का फैसला किया। कितना? 150। और उन कर्नलों में कर्नल जो थे, ना कोई हिंदू था, ना कोई ईसाई था, ना कोई यहूदी था, सब के सब हुकूमत के जिम्मेदार मुसलमान थे। 150। आखिरकार सबसे पहले जब इस जमात को कल अदम करार दे दिया हुकूमत मिस्र ने, और तरह तरह के फसाद के बाद जब कल अदम करार दे दिया तो सबसे पहले रईसुल उदरा नकराशी को इनका एक नौजवान जा करके वजारत दाखिलिया में पहुंच करके कत्ल किया, गिरफ्तार हुआ। अल्लामा शाकिर रहमतुल्लाह अलैह अब इस मुसनद की शरह, मुसनद अहमद बिन हम्बल के शारह थे और मुहक्किक थे, शरह के अंदर लिखते हैं, पूरा इनका मकाला साहिम हुआ अल ईमान कैदुल फत के नाम से, आज भी मौजूद है ये शरह के अंदर। कहा कि नकराशी वजीर आजम रईसुल उदरा को एक कत्ल करने वाले, जरा गौर से सुनना, एक कत्ल करने वाले सब के सब खारिजी हैं, और कहते हैं ये खवारिज कोई नई चीज नहीं, हमेशा से इनका काम कत्ल वारत था, हजरत अली के जमाने से ये खवारिज हैं, इनके खवारिज होने का फतवा दिया, और इन्होंने साथ साथ भी काफारा, बहुत सारे अहले इल्म हैं, अहले इल्म का एक तबका ऐसा है जिन्होंने खवारिज पर कुफर का फतवा लगाया, गरचे ये कौले मरजू है जमहूर के नजदीक। अल्लामा शाकिर ने वही दूसरा कौल पेश किया मरजू कि ये कफरा है। इतना कहने के बाद इख्वानुल मुस्लिमीन जोश में आए, बहरहाल चंद दिन तक हुए, 20 दिन 22 दिन के बाद हसन अल बन्ना को गिरफ्तार किया गया और कत्ल किया गया। अब आप हजरात बताएं 150 आदमी का कातिल और फतवा देने वाला, अगर वो किसास में कत्ल किया जाए तो हम उसको शहीद कहेंगे? शहादत तो नहीं हो सकती। मुसलमान का कातिल और सैकड़ों के कत्ल का फैसला करने वाला, ये हमने शहादत का लकब दिया, वरना वैसे भी बुखारी शरीफ की रवायत के मुताबिक लफ्ज शहीद का इस्तेमाल करना इतना आसान है जितना आसान हमने कहा हिंदुस्तान के अंदर माशाल्लाह पाकिस्तान ने भी भुट्टू मारा गया उसको भी भुट्टू शहीद, हिंदुस्तान में दो सिखों ने मारा उनको भी शहीद कहा गया। मेरे भाई शहादत बड़ा मुकद्दस मकाम मर्तबा है, हर एक कोई नसीब नहीं होता। ये बात मैंने इसलिए कह दिया, हमारे यहाँ शहीद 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 इस लफ्ज के साथ जरा अहमियत बहुत ज्यादा बढ़ाई जाती है, वरना कातिल को मकतूल के बदले कत्ल किया जाता है तो शहीद नहीं होता बल्कि किसास में उसको कत्ल किया गया है। इतना इस फतवे के बाद, चूंकि काजी थे, आलिम थे, मुहद्दिस थे, फतवा देने के बाद वहां के इख्वानुल मुस्लिमीन ने इनके खिलाफ
सबसे पहले फतवा दिया। मोहम्मद अल गजाली ने सबसे पहला फतवा दिया कि ये शख्स आलिम कहलाने के लायक नहीं, इसको उलमा के जुमरे से निकाल देना चाहिए। मुहद्दिस वक्त, इतने बड़े आलिम को अगर हमारा हमनवा न हो तो उसको उलमा के सबसे निकाल दिया गया। नंबर दो, ऐलान कर दिया गया कि अब उन वजीरों को कत्ल करने के पहले पहले इसको कत्ल करो। अल्लामा शाकिर रहमतुल्लाह अलैह अपने घर में रहे, बहरहाल हुकूमत ने पहरा लगाया। ये बात मलिक अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह को मालूम हुई सऊदीया के, तो मलिक अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने अमीर नाइफ को भेजा और वो गए मिस्र। मिस्र जा कर के अल्लामा मोहम्मद शाकिर रहमतुल्लाह अलैह से मिले और उनको हौसला दिलाया और कहा हम आपके साथ हैं। और ये किताब सुन्नत पर बातिल के मुखालफत करने वाले, अकीदे सहीहा के लोगों के साथ हमेशा यही किया जाता है। बहरहाल इस तरह से वो महफूज रहे क्योंकि हुकूमत ने उनकी हिफाजत की। फिर एक लेटर किताब लिखी, अल इल्म वल कज़ा, उसके सफा नंबर 48 पर बड़ी अजीब से बात नकल की। दोस्तों ये हमारे यहां किसी की बात नहीं है, जो सामने थे वो एक लेटर लिखा मलिक अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के पास, जिसके अंदर ये लिखा कि हसन अल बन्ना व इख्वानहु कल्लबू दावत अल इस्लामिया सहीहता इला दावतिन इजरामियतिन हद्दामतिन। मलिक अब्दुल अजीज को लेटर लिखा उस आलिम दीन ने, जरा अच्छी तरह से याद रख ली। कहते हैं मलिक हसन अल बन्ना और उसके साथियों ने इस्लाम के नाम पर, दावत इस्लामिया के नाम पर दावत इस्लामिया का को पलट दिया, इस्लामिया के बजाय इजरामिया कर दिया। और फिर साथ कहते हैं बड़ी अजीब, हद्दामा, ये इस्लाम को ढा देने वाली दावत है। इसके आगे बड़ा ताज्जुब होगा, कहते हैं मैं इल्म व यकीन की रोशनी में कहता हूं, इस जमात को पैसा कम्युनिस्ट देते हैं और यहूदियों से पैसा मिलता है, मेरा कोई दखल नहीं। ये हवाला मेरे पास मौजूद है, अरबी इबारत भी मैंने नोट की है। ये तो सबसे बड़े आलिम उनकी बात है। नंबर दो, एक आलिम है अल्लामा मोहम्मद हामिद अल फिक्की, ये वो हैं जो मिस्र की जमात अहले हदीस अंसारु सुन्नतुल मुहम्मदिया के बानी हैं मेरे भाइयों। और इनका बड़ा अजीब मामला है, चार भाई थे, बाप इनका बड़ा होशियार था, चार भाई थे, चारों को कहा चार मजहब हैं तो हम चारों बेटों को चार मजहब आलिम बनाएंगे, एक को हनफी मजहब, दूसरे को शाफई, तीसरे को हम्बली और चौथे को मालिकी। चारों भाइयों को ताकि कयामत के दिन हम उठें तो चार झंडे होंगे, हम घूम घूम करके चारों के साथ चलते रहेंगे। कहते मेरे नसीब में आ मालिकी मजहब, मालिकी मजहब पढ़ा, आलिम बना, जामिया आधार से फारिग हुआ, लेकिन कुछ दिल्ली से शेख उल हदीस मौलाना अहमदुल्ला साहब के कुछ शागिर्द सऊदीया के पढ़ करके गए हुए थे और उनका एक में एक उसमें से मिस्र गया। उनकी मुलाकात अल्लामा शाकिर और शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया इब्नुल कय्यिम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी रहमतुल्लाह अलैह की किताबें मिली, मुतारा करते गए, हक जाहिर हुआ, इन्होंने हक को कबूल कर लिया, हम मालिकी मजहब को छोड़ करके ये अहले हदीस बन गए। इनके साथ ये दूसरे आलिम हैं, इनका भी बड़ा अजीब गरीब मामला। दोस्तों सुनेंगे तो शायद मुमकिन है इससे पहले सुने हो, लेकिन मैं समझता हूं कि नई बातें शायद आपको लगें। इन्होंने अहले हदीस होने के बाद अल-हदयुन्नबवी अपना मजल्ला निकाला, एक दिन 1948 के अंदर 46 में, 1946 में जुमे के दिन था, सुबह निकला
कि हसन अल-बन्ना इख्वान मुस्लिमीन के बानी लेआन किया अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हाँ हमारी जमात में इतने क्रिश्चियन शामिल हो गए और हमारे इतने वो मेंबर बन गए। अल्लाह अकबर, नाम इख्वानुल मुस्लिमीन और साथ में ईसाइयों का क्रिश्चियनों का एक बहुत बड़ा और नाम लिया। जब उन्होंने पढ़ा फिर कुछ अरसे के बाद एक ईसाइयों ने पेपर निकाला, वो क्या भाई, हम अमीर इसे तंजीम के मुदीर अमीर से अपील करते हैं कि इस जमात का नाम बदल दें। अल्लाह अकबर, सोचो इख्वानुल मुस्लिमीन के बजाय इख्वानुल मिस्रीयून रख दे इसका। हमारी इतनी तादाद जमात के मेंबरों में है तो सिर्फ आप मुस्लिमीन क्यों कहती हैं, इसको नाम निकाल मुस्लिमून का लफ्ज क्या शामिल कर दें, अल मिस्रीयून। अल्लाह अकबर। नंबर तीन, एक बड़ा अजीब सा हादसा पेश आया, दुनिया का सबसे बदतरीन बदबख्त उबैद फातिमी, गलीस राफिदी था इंसान, जिसने मिस्र के कितने सुन्नियों को कत्ल किया, राफिदी बातिनी इस्लाम का दुश्मन, एक गुजरा हुआ था, इसके नाम का एक ड्रामा तैयार किया और ड्रामे को मौजू रखा मुसलमानों में इस्लामी बेदारी कैसे पैदा हो, मुसलमानों में इस्लामी बेदारी पैदा करने के लिए एक बहुत बड़ा ये ड्रामा तैयार किया और इसको ऐलान किया जा रहा है इख्वानुल मुस्लिमीन के पर्चों के अंदर, उनके इश्तिहारात के अंदर। ये तीन चीजें देखी अल्लामा फिक्की रहमतुल्लाह अलैह ने हसन अल-बन्ना के पास लेटर लिखा, साहब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपने इनको अपना भाई बनाया और नाम रखा इख्वानुल मुस्लिमीन, लेकिन इतने मिंबर कैसे आपके यहाँ, बड़ी बात हुई, फिर आपने ऐसा किया ऐसा किया, तो जवाब दिया हसन अल-बन्ना साहब ने कि बात असल है हम मजहब नहीं देखते, हमारे यहाँ ईसाई है यहूदी, हम देखते हैं कि हमारी सियासी फिक्र किसके पास है, सियासी फिक्र जिसके अंदर हमारे हमारे साथ होगी उसके लिए हमारे यहाँ दरवाजा खुला, उसको हम अपना मिंबर बनाते हैं। और बताया फला जगह जो कॉन्फ्रेंस हुई उस कॉन्फ्रेंस मुनक़िद करने वाला हमारे जमात का मिंबर फला ईसाई था। अल्लाह अकबर। ये तीन हादसे पेश आए तो उन्होंने कहा हामिद फेकी रहमतुल्लाह अलैह ने इन्नमल मुमिनूना इख्वा पेश किया, तो कहा इन्नमल मुमिनूना इख्वा का मतलब वो नहीं जो आज तक आप लोगों ने समझा, सब की तफसीरें गलत हैं, इसकी तफसीरें जदीद ये है कि सियासी तौर पर फिक्री तौर पर जो तुम्हारा मुत्तफिक वो तुम्हारा भाई है, ये कुरान पाक की तहरीफ आ तफसीर का मैं तहरीफ किया। बहरहाल ये तीन चीजें थी, अल्लामा फिक्की ने ऐलान किया कि आपका ऐलान है अल्लाह गायतुना, हमारा मकसद अल्लाह की रिदा, हुकूमत इलाहिया का क़याम। नंबर दो व रसूल सलीमुना, रसूल हमारे लीडर। अल्लाह अकबर, क्यों उनके यहां सरदार बड़ा अमीर नहीं, उनके यहां लीडर, इसीलिए मुजद्दिद का भी माना वही एक अच्छा किस्म का सूटेड बूटेड उलूम असरिया और शरिया का माहिर कोई लीडर होगा, कोई आलिम नहीं होगा, इनके यहां सही लीडर, इसलिए मैंने तर्जमा किया। नंबर तीन वल कुरान दस्तूरोना, कुरान हमारा दस्तूर। हामिद फेकी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि अगर आपके ज़ईम रसूल हैं और आपका दस्तूर कुरान है तो ये तीनों चीजें यहूदी उबैद फातिमी के ड्रामा से नौजवानों में कौन सा ईमानी जज्बा पैदा होगा, कौन सी इस्लामी बेदारी पैदा होगी, ये कहा। और इसी असना में बात कुछ आगे बढ़ती रही, अल्लाह अकबर, हसन अल-बन्ना साहब आए अंसारु सुन्ना मुहम्मदिया के ऑफिस में और हामिद फेकी रहमतुल्लाह अलैह से मिले और मिलने के बाद कहा भाई असल ऐसा है कि
कि हम चाहते हैं कि आपके साथ मिल करके दावत का काम करें। कहा बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। अला अय असासिन, हमारा और आपका मन है तरीका क्या होगा? कहेंगे नदऊ नासर अल इस्लाम, लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाएंगे। हामिद फकीर रहमतुल्लाह ने कहा कुल्लु यदई, हर एक यही दावा करता है हम इस्लाम की दावत दे रहे हैं, तो कौन सी इस्लाम? बल्कि ऐसा करें बल नदऊहुम इलल अकीदति सहीहति मबनीयति अलल किताब व सुन्ना वल बराअति मिन अश-शिर्क। यह जुमला कहा, कहने लगे नहीं, पहले तो हम तौहीद की दावत है। क्यों? अगर हम तौहीद की दावत देंगे तो लोग हमसे नफरत करेंगे, मैं अकेला रह जाऊं वो लोग हमारा साथ छोड़ करके चले जाएंगे। इसलिए तौहीद की दावत हमारी दावत में, हमारे मिशन में तौहीद की दावत नहीं है। बस जो भी इंसान हमारे यहाँ मुत्तफिक हो जाए, हाँ इनकलाब लाना है और ये करना है वो करना है, वो हमारा मिंबर है। तौहीद की दावत हम देंगे इदन फवन्नास, लोग हमसे मुंतशिर हो जाएंगे और कोई हमारे साथ नहीं रह जाएगा। इसलिए आज तक तौहीद की दावत से उन लोगों को एलर्जिक है, आज तक तौहीद की दावत उनके यहाँ न कभी तकरीर में सुनेंगे न कभी तहरीर में पाएंगे। अल्लाह ताला ने इस तरह से हामिद फकीर रहमतुल्लाह अलैह से मुलाकात करवाई और फिर वहाँ से चले गए और कहा कि हम तौहीद की दावत नहीं दे सकते। नंबर तीन, बड़ी अजीब से बात है, इख्तिसारन चूँकि टाइम कम है, हमारे शेख अंसार ज़ुबैर ने हमको जो बताया था वो तो एक घंटा पहले ख़त्म हो चुका था। इन्होंने हमको टाइम दिया 11:40 और टाइम दे रहे थे 12:40 पर। वो तो खत्म हो चुका है। अल्लाह अकबर। तीसरे बड़े आलिम घर को आग मिले वह शहीद शाहिद उम्मीन आलिहा, अल्लाह अकबर। ये हैं अल्लामा मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब बिन मरजूक अल बन्ना, नाम याद रखना, अल बन्नायत नहीं थी। ये कहते हैं 13 साल की उम्र से, कितने 13 साल की उम्र से हमने तकरीबन इनका साथ देना शुरू किया, इनकलाब में झंडा लेना और उठाना ये सब कुछ करना। कहते हैं तीन साथी थे और तीनों अपने आप को सल्फी कहते थे, हसन जमाली, मोहम्मद बशार, मोहम्मद मुंजी, ये तीन थे, चौथा मैं था। हम तो कुछ भी नहीं थे, बस झंडा लेना पत्थर मारना चलते वालों पर, ये हमारा काम था। हमारी ये तीनों साथी जो थे ये खुफिया तंजीम जो थी, धमाका करना बम बनाना ये उनका काम था। कहते हैं अल्लाह अकबर कि ये सबसे पहले मैं इनके साथ रहा और इन्होंने एक मकान किराए पर लिया मिस्र में, वो बम बनाते थे और फिर कहीं इज्तेमात हो रहे हों, कहीं दुकान पर, कहीं मेले में, जहां लोगों की भीड़ भाड़ हो, कहते हैं हमारे इन तीनों भाइयों को काम था वहां जाकर के भगमाका करना और बेकसूरों को मौत के घाट उतरवाना। फिर ये तस्वूर देना कि हुकूमत है, ये बरसरे इक्तदार लोग हुकूमत करने के लायक नहीं है, ये खड़े हो और इनको ख़त्म करो ताकि मुल्क के अंदर अमन अमान हो। कहते हैं मैं भी वही करता था लेकिन मेरे साथ बड़े अजीब हादसात हुए, कई हादसात जिनमें दो एक आप लोगों को बताते हैं। कहते हैं एक हादसा तो यह हुआ, एक दिन फुटबॉल मैच हो रहा था, खेल रहे थे असर व मगरिब के दरमियान, हम भी थे। ख़त्म हुआ, अजान दी गई, अजान मगरिब हुई, नमाज पढ़े, फिर इसके बाद ऐलान हुआ फला जगह एक बिल्डिंग है उसके छत पर इज्तिमा होगा। कहा वहाँ गए इज्तिमा के लिए, वहाँ देखा हसन अलबन्ना दर्स दे रहे हैं और मुसी ये सलाद यानी इर्जे फसल्ले फ़ैन नकलम तो सल्ले वाले हदीस पर दर्स दे रहे, जल्दी जल्दी नमाज नहीं पढ़नी चाहिए। दर्स ख़त्म हुआ, हसन अलबन्ना साहब ने कहा तंतावी जो दूसरा इख्वानी था, भाई इमामत आप करें, अल्लाह इमामत करने लगे। कहती इतनी स्पीड से तंतावी ने इमामत किया कि हमारा पहुँचना ही मुश्किल हो गया।
हम रुकू में और सजदे में, हम पहले सजदे में दूसरे सजदे में, हम तशहुद में और सलाम फेर रहा है। कहा सलाम फेरते ही हसन अल बन्ना हमारे सामने थे। मैंने कहा या शेख आपने तो दर्श दिया, हदीस अभी सुनाई और ये तो उसके बिल्कुल बरक्स नमाज पढ़ा रहा है। हल्ले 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 इन बातों में नहीं उलझना चाहिए। और ये नमाज इतने बड़े मसले में अल्लाह के रसूल ने 3 मरतबा नमाज लौटाई और फरमाया फइन्ना कलम तुसल्ली, नहीं नहीं छोड़ो इसको भी। कहा बात बड़ी अजीब लगी। मैं खड़ा हुआ अपने 3 साथियों के साथ था, ए हसन जमाली, ए मोहम्मद बशार, ए मोहम्मद मुंजी, इन हसन अल बन्ना मुनाफिकुन, ये मोमिन नहीं बल्कि क्या है मुनाफिक हसन अल बन्ना। अल्लाह अकबर। हम लोग सिर्फ मीडिया में देखते हैं, ये है अगर कुरेदे के तब बड़ा अजीब व गरीब मामला मालूम पड़ता है। इस्लाम से कोई रिश्ता ही नहीं, सिर्फ यहां से है। और हमारे बहुत सारे लोग हैं बड़ी अहमियत। अल्लाह अकबर। मेरे भाइयों जरा सोचो, कहा इन्नहु मुनाफिक, कहा क्यों, कहा ये नमाज हदीस दिया है कि नमाज बातिल, और अभी नमाज पढ़ा पढ़ाया इसके इमाम ने, और मैंने बुलंद आवाज से चिल्ला कहा अरे इसने नमाज गलत पढ़ाई। तो हमको डांटते हैं, गुस्सा हो रहे हैं, कहते नहीं ये छेड़ने वाली बात नहीं है, नमाज पढ़ रहा है इसे पढ़ने दो। कहा मुझे एक अजीब सा झटका लगा और मैं सोचा अब इनके साथ रहना मुनासिब नहीं है। इसी वक्त एक अजीब सा हादसा और मेरे सामने हुआ। कहते हैं अभी नमाज पढ़ करके बैठे थे, हमारी जंग हो रही थी, मुबाहसा हो रहा था, हम किनारे हैं, इतने में सबसे बड़ा इनका पीर जो था पीर पक्का कबर परस वो आया। हसन अल बन्ना ने इस्तकबाल किया और थोड़ी देर के बाद पूछा, इधर उधर देखा, कहते हैं हसन जमाली और मोहम्मद मुंजी तो नहीं है, ये दोनों अहले दिल लड़ते थे। लोगों ने कहा नहीं, कहा दरवाज़ा बंद कर लो ताकि वो लोग ना आए, अब जरा हम सूफियत की राह मुराकबा करें और सूफियत का जिक्र कर लें। अल्लाह अकबर। अब हाल आ रहा है, हैं? और सबका कनेक्शन पीर के साथ कब्र वाले के साथ। कहा मैंने ये क्या, मैंने कहा था शिर्क, या अल्लाह बेदीन बेदीन, शिर्क शिर्क चिल्लाते हुए सारी जिंदगी उधर, छोड़ो इसको। कहा इतनी में हमारे जो दोनों साथी थे वो तो थे मोहम्मद बशार दौड़ा हुआ आया, मेरा साथी, और उसने कहा ए लोगो हादा मुशरिक वहादा मुनाफिक, ये जमात का बानी जो है हसन अल बन्ना, हम इसको मुशरिक भी कहते हैं, इसको मुनाफिक भी कहते हैं। और सुनो इसी वक्त से मैं तौबा करता हूं। अल्लाह अकबर। और मेरे भाइयों ये बड़ी लंबी उनकी दास्तान है, बल्कि कहते हैं एक बैठे हुए थे, एक हमारा साथी दोस्त आया सैयद साद, आने के बाद उसने कहा अल्लाह अकबर कि मैंने कहा कि मजलिस में देखा किसी के कान में धागा कान में बालियां, कोई तो तावीज पहने है, कोई उठता बढ़ता या गौस नारे लगा शिरकिया लोग। तो मैंने हसन अल बन्ना से कहा साहब अला तन्हा हूँ हादा शिरक अला तन्हा हूँ, ये शिरक करें इनको मरा नहीं करोगे। कहा बड़ी गई नहीं, अभी शिरक की बात नहीं करो। तो हमारे साथी ने कहा फकई फैदा तमूर, अगर ये शिरक करता रहा और तुम मर गए तो क्या होगा। तो बड़े आसानी से कहा मरने के बाद क्या होगा, हम रब से निपट लेंगे। अल्लाहु अकबर। रब से हम निपट लेंगे, छोड़ा उसको, करने दो उसको शिरक, पहले मिस्र की हुकूमत खत्म करके इनकलाब लाएंगे। मेरे भाई शिरक पर खामोश रहना इसका मतलब शिरक पसंद है, इसीलिए मुराकबा कर रहे थे। अल्लाह अकबर। इसके बाद तीसरे अल्लामा अब्दुल वहाब, बड़ी बहुत सारी चीजें हैं और वक्त जरा कम है ना। तीसरे चौथे अल्लामा अब्दुल वहाब, ये बड़े जबरदस्त आलिम थे, जमात के जिम्मेदारों में से थे। इन्होंने कहा सबसे पहले मुजाहरात की और हुक्काम के खिलाफ खुरूज की, बम धमाका करवाने की, और दुनिया के अपने अलावा सारे मुसलमानों को मुर्तद करार देने वाली और पथराव करने वाली धमाका करने वाली बिदअत सबसे पहले हसन अल बन्ना ने
शुरू किए और इसको लिया हसन जमाली अब्दुर्रहमान कवाकिबी से। फिर कहते हैं बड़ी अजीब से बात कि ये वो चीज है जिन्होंने हमने जब देखा कि इनके यहां कभी भी अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर का कोई तसव्वुर नहीं था। नंबर 6 या नंबर 7 अब्दुर्रहमान अल वकील रहमहुल्लाह, ये जमात इस्लाम, ये असल में कहा जाता है जमात के बानियों में से थे। इन्होंने हसन अलबन्ना के किताब पढ़ी जो बड़ी अजीब से उनके मुज़क्करात में से, अल्लाहु अकबर, कहते हैं उसके अंदर लिखा हुआ था अगर कोई इंसान या गौस कहता है या अली कहता है किसी को मुश्किल कुशाई के लिए पुकारता है, इस्तगासा करता है, तो उसके उसका इख्तिलाफ़ ऐसे ही है जैसे शाफ़ई और हनफी का किरात खल्फल इमाम का इख्तिलाफ़, अकीदा और फ़ुरू दोनों एक। मेरे भाइयों, कहा जाता है जो चमकता नजर आए सब हीरा नहीं। टाइटल तो बड़ा अच्छा, कभी इंशाल्लाह बात होगी। कहते हैं कि हसन अलबन्ना ने फौरी तौर पर इनकार किया, फतवा दिया कि जैसे इमाम शाफई कहते हैं सूरतुल फातिहा के बगैर नमाज नहीं, हनफी कहते हैं सूरतुल फातिहा के बगैर नमाज हो जाती है, तो आखिर शाफी हनफी के पीछे नमाज पढ़ता, हनफी शाफी के पीछे, ऐसे ही गैरुल्लाह को पुकारने वाला, इस्तगासा करने वाला, मुश्किल कुशा कहने वाला, ये भी ऐसे ही इख्तिलाफ है। क्या अल्लाह अकबर। मेरे भाइयों, ये बताना मैं चाहता हूं कि ऐसे ही इख्तिलाफ जैसे सूरतुल फातिहा का इख्तिलाफ, ऐसे ही इस्तगासा करने वाले और ना करने वालों का इख्तिलाफ है। इसीलिए दोनों एक ही दर्जे के मुसलमान हैं, एक दूसरे के पीछे नमाज पढ़ने में कोई हरज नहीं। अब्दुर्रहमान, अल्लामा अब्दुर्रहमान अल वकील रहमतुल्लाह अलैह ने एक मजमून लिखा, लततबउन सनन मन कान कबलकुम, शिबरम बिशिबरी व सिराम बिसरा, और इसकी तर्दीद की। आगे नंबर 7 इमाम हरम, एक बहुत बड़े आलिम गुजरे हुए हैं इमाम हरम मक्की, अब्दुज़ाहिर, अब्दुज़ाहिर, अब्दुज़ाहिर कहा जाता है इस्कंदरिया में, मिस्र के बड़े शहरों में से इस्कंदरिया जो है उस शहर में अंसारुस्सुन्ना यानी जमात अहले हदीस के कायम करने वाले ये हैं। जब मलिक अब्दुल अजीज को हुकूमत मिली हैदराबाद में, मक्के में, तो सोचते थे कि दुनिया के हर बड़े आलिम को बुला लें हदीस पढ़ाने के लिए, अब मौलाना अब्दुर्रहमान मुबारकपुरी को, और वहाँ इमामत के लिए मुंतखब किया मिस्र के आलिम अल्लामा अब्दुज़ाहिर मिस्री रहमतुल्लाह अलैह को, और हरम मक्की का इमाम मुकर्रर किया। इन्होंने अल्लाह अकबर हसन अलबन्ना फितरी तौर पर उनको उनके बेटों से, बेटों को सऊदिया हुकूमत मलिक अब्दुल अजीज से बड़ी नफरत थी। चुनांच हमारे पास सब मौजूद है, फोटो मैंने भी निकाला है। 1948 के अंदर, 1948 ईस्वी के अंदर हसन अलबन्ना हज करने के लिए आए, अल्लाह अकबर, तो मक्के में मलिक अब्दुल अजीज से मिले, मुसाफा मिला रहे हैं, हाथ चूम रहे हैं, मुसाफा मिलाते हुए हाथ चूमते हुए कहा, हजरत एक गुजारिश है, क्या मुस्लिमीन फी बरा देगा, बस एक तमन्ना है, और आप बड़े दीनदार, आप तो इस्लाम के खादिम हैं, हमको इजाज़त दे दे कि मक्के में हम भी इखमारुल मुस्लिमीन की एक ऑफिस खोल लें। अल्लाह अकबर। मलिक अब्दुल अजीज ने जब देखा इसकी हकीकत को, मालूम किया, मालूम थी हक, जो इससे पहले अल्लामा शाकिर के साथ हरकत कर चुके थे, झटका और कहा, हम लोग गैर मुस्लिम हैं, हम लोग गैर मुस्लिम हैं, कुल्लुना मुस्लिमून अल्हम्दुलिल्लाह, यहां हमारे यहां खोलना चाहता है, जो बाजू बैठे थे तो अखरिजू हाज़र रजुल फइन्नहु साहिबु फितना, ए लोगों पकड़ो इसको इसी वक्त और हमारे महल के बाहर करो, क्यों,
ये वक्त का सबसे बड़ा फितने वाला इंसान है। अल्लाह अकबर, ये हमारे लिए उसवा नहीं है, हमारे लिए उसवा हमारे सलफ हैं। अल्लाह अकबर, निकालो इसको और सुनो, पकड़ो, ऐसा कर पूरे जहां तक हमारी हुकूमत है किताब सुन्नत वालों की, कहीं भी तेरे ऑफिस खोलने की जगह नहीं है। इर्जे इला मिस फी बला, देखा अपने यहां जा, वहां तू अपनी हरकतें दिखला, हमारे यहां तुझे कोई इजाजत। अल्लाह अकबर, कुफ्र और शिर्क फैलाने की हमारे यहां इजाजत नहीं थी। उसको बड़ी चिढ़ थी। फौरन इसके बेटे अब्दुल लतीफ ने मलिक अब्दुल लतीफ के नाम के बारे में एक मजमून लिखा और हसन अल बन्ना ने शाये किया। और मजमून क्या था? मिन सुलूकिन इला मलिक। क्या मतलब है? एक फटीचर फरीक बादशाह, फटीचर फकीर जलील इंसान बादशाह और बन गया वो। अल्लाह अकबर, मलिक अब्दुल अजीज के बारे में ऐसा जुमला इस्तेमाल किया और फिर उसके बाद सारी गालियां गोलू सब कुछ किया। नतीजा ये निकला अल्लाह अकबर कि अल्लामा अब्दुल जाहिर अबू सहर रहमतुल्लाह अलैह ने हसन अल बन्ना के बाद दादा के पास लेटर लिखा और कहा आप माफी मांगे और अपने बेटे पोते को मना करें और बेटे को ऐसी हरकत ऐसे बादशाह के बारे में नहीं किया जा सकती। तो मेरे भाइयों, ये तो हुआ। अब आए हिंदुस्तान की तरफ थोड़ा सा। हमने इससे पहले बताया था इख्वानुल मुस्लिमीन हसन अल बन्ना के बाद जो इख्वानुल मुस्लिमीन का अमीर बना था वो मोहम्मद रमजान था। क्या नाम था? उसने जब देखा सऊदीया में चाल नहीं चल रही है तो मौना बुलाला मौदूदी के कुछ मजमून पढ़ता था। वो आया एक महीना तो या 6 महीना बॉम्बे में था और 3 महीने वो पाकिस्तान में, पाकिस्तान में रह करके उसने मौना बुलाला मौदूदी से इत्तेफाक किया, मिला और ये सारी चीज़ें तालीमात दी, बल्कि ऐसा निज़ाम बनाया कि मौना बुलाला मौदूदी की किताबों का तर्जमा बॉम्बे में होता था और फिर वो मिस्र जाया करती थी। वही चीज जो हसन अल बन्ना सैयद कुतुब किया करते थे उन्हीं किताबों का मुतारा करके मौदूदी साहब भी उसका तर्जमा उर्दू में ढालते और उसी का तर्जमा फिर अरबी में कहकर के वहाँ पेश किया जाता था। मेरे भाइयों, तो दोनों का के ताल्लुकात बिल्कुल जुड़े हुए हैं, इसीलिए हमने हसन अल बन्ना का नाम ले लिया और सैयद कुतुब का तो देखें परसों में भी हमारे ही बारे में जैसे शेख ने यहाँ इशारा किया। भाई मैं क्यों माफ़ी मांगूँ? माफ़ी वो मांगे जो गलत कह रहा है। सच बोलने वाला माफ़ी कभी नहीं मांगता, ये जुर्म है। मेरे भाइयों, हमारे यहाँ तकरीबन आज जहाँ आप बैठेंगे हिंदुस्तान का एक बहुत बड़ा इदारा, बहुत बड़ा इदारा, वहाँ हर साल आलिम बनने वाले बच्चों को किताबों को जो मुताले का हुक्म दिया जाता है, हैं सबसे बड़ा, बहुत बड़ा इदारा साउथ इंडिया में और यूपी के अंदर, उनका मैंने कायमा पढ़ा तो अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, किसी एक मुहद्दिस की अहले हदीस की किताब नहीं, सारी किताबें हसन अल बन्ना सैयद कुतुब की हैं, इख्वानियों की हैं और उन्हीं किताबों को हिंदुस्तान में आम करने की कोशिश की जाती है। इसलिए हमेशा अपने साथियों से, आखिर में बात टाइम पूरा हो गया बल्कि कुछ ज़्यादा हो गया 5 मिनट, बस एक बात हम बता करके छोड़ते हैं, ख़त्म करते हैं। हिंदुस्तान में जब ये अफकार फैलने लगे तब क्या हुआ? अल्लाह अकबर, सबसे पहले हमारे बड़ों ने क्या किया? हमने फतावे नोट किए हैं, बहुत सारे फतावे, और शेखुल हदीस मौलाना उबैदुल्लाह रहमानी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी सख्ती के साथ कई बातें कही। नंबर एक, ये फिरके नाजिया ताफे मंसूरा अहले हदीस के लिए कतान जायज नहीं कि हाँ उस जमात के मिंबर बने। क्यों? हक वाला बातिल के साथ साथ नहीं दे सकता, वला तलबिसुल हक बिल बातिल। नंबर दो, मौदूदी साहब की किताबें पढ़ने से मना किया। शेख इब्न अब्बास, शेख इब्न अब्बास, शेख उसैमीन, शेखुल हदीस मौलाना उबैदुल्लाह रहमानी रहमतुल्लाह अलैह ने मना किया कि इन किताबों को ना पढ़ा जाए और खास तौर से चंद किताबों का नाम लिया। नंबर एक,
खिलाफत और मुलुकियत, रसायल मसायल, तफहीमात तनखीहात, और इसी तरह से तफहीमुल कुरान। तफहीमुल कुरान के बारे में खास तौर से बताया, चंद बातें फला फला सफा पढ़ो और तुमको इस तरह से सलफ सहाबा ताबीन दुनिया के सारे उलमा के खिलाफ वहाँ तफसीर की गई है। इसीलिए हमें मेरे भाइयों अपने अकाबिर का ख्याल रखना चाहिए। मौलाना नज़ीर अहमद, सूफ़ी नज़ीर अहमद रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह अकबर, ये कहते हैं कि जब मैं देवबंद गया, कबर परस्त था, मुजावर था, मुजावर का बेटा, वहाँ इत्मीनान न हुआ तो मैंने सोचा कि देवबंद के लोग बड़े शरीफ, बड़े अच्छे माशाल्लाह, उनका इल्म तकवा, इतनी फजीलत सुनी थी कि कायनात में इतनी फजीलत मैंने किसी को सुनी ही नहीं थी, तो गया वहाँ पढ़ने के लिए। हैं, कुछ दिन रहा लेकिन मुझे वहशत होने लगी, सुकून की बजाय वहशत होने लगी। कहते अचानक रोता था, कहाँ जाएं। एक दिन ख्वाब मैंने देखा कि सारे उलमाए देवबंद जो फौत हो गए वो हैं, मैं बीच में हूँ, लेकिन जितने उलमाए सब का चेहरा बाएं तरफ मुड़ा हुआ है, किसी का न सीधा है न असहाबुल यमीन, नहीं सब कैसे हैं, वो असहाबुल शिमाल, सब का इधर जो रुख मुड़ा हुआ है। और हैरान मैं बीच में खड़ा, एक शख्स को देखा, नूरानी चेहरा, कद लंबा, बड़ा ठीक ठाक, हाथ में तलवार है। अचानक ऐसे तलवार घुमाया और मैंने पूछा कौन, कहा गया ये इब्ने तैमिया है। कौन है ये? इब्ने तैमिया है। कहने लगे ये, कहा ये सब मुसलमान हैं लेकिन इस्लाम में टेढ़ापन है, सिराते मुस्तकीम से महरूम है, इसलिए कहते वहां से भगा। अहले हदीस का नाम तो जानता ही नहीं था। फिर आया अलीगढ़ के अंदर, मोड़ा बुलाला मौदूदी का इज्तिमा था, तंजीम बनाई जा रही थी, मैंने कहा वहां शामिल हो, लेकिन नहीं शामिल हो सका तो बहुत अच्छी लगी। मैंने बैयत नामा लेकर से भेज दिया कि हम आपसे मुत्तफिक हैं। कहते हैं रात को सोया मैं, बड़ा अजीब, रात को सोया मैं तो देखता हूं कि जर्मन में एक दरख्त है, उस दरख्त के अंदर सफेद पानी, काटो और पत्ते तोड़ो सफेद पानी, जैसे बरगद वगैरह तोड़ो तो उसको दूध जैसे निकलता है, बोतल में पैक किया जा रहा है। मैंने कहा ये क्या होगा? कहा अब दुनिया में वो वक्त आया है कि जर्मन के मार्केट में असली दूध नहीं चलेगा, यही नकली दूध चलेगा। कहते हैं दिल में मैंने बैतनामा किया और रात को ये हमारा हशर हो गया। कहते सुबह उठा मैं पोस्ट ऑफिस में जा करके बैठा कि पोस्टमैन आएगा, डाक खोलेगा तो अपना बात बैतनामा वो निकाल लूंगा। कहते निकाल लिया और बाद में पता चला, हमने जब मौदूदी के करीब उनकी किताबें पढ़ी, कहते पता ये चला कि जो इस्लाम और दावा करे वो सब नकली है, असली इनके पास। कहते वहां से मैं तौबा किया, फिर इब्न तैमिया इब्न कय्यिम की किताबें मिली, अहले हदीस बना और मरते दम तक उस मसलक पर कायम रहे। अल्लाह ताला हम सब को अमल की तौफीक नसीब फरमाए। कौन है तारिके आईने रसूल मुख्तार, मसलहत वक्त की है किसके अमल का मेयार। मेरे भाइयों किन की नगरों में समाया है सियारे अगियार, किन किन की निगाहों में किन की निगाहें बेजार हैं, तर्द सलफ से बेदार, कल्ब में सोद नहीं, रूह में एहसास नहीं, कुछ भी पैगाम पे मोहम्मद का तुझे फास नहीं। ये चंद बातें मैंने कही हैं, बाकी फिर इंशाल्लाह।